हेलो फ्रेंड्स, एनबीटी लाइफस्टाइल में आपका स्वागत है। इन दिनों मौसम बड़ी तेजी से बदल रहा है। सुबह शाम जहां हल्की ठंड होती है, वहीं दोपहर में कड़क धूप की वजह से लोगों की सेहत पर बुरा असर पड़ रहा है। तेजी से ऊपर नीचे होते तापमान की वजह से लोगों को सर्दी जुकाम से लेकर खांसी बुखार ने परेशान कर रखा है, मगर इससे बचने के उपाय खुद आपकी ही रसोई में मौजूद हैं। आज हम आपको इस वीडियो में 3 ऐसी ड्रिंक्स बनाना सिखाएंगे जो आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत करेंगी और खांसी जुकाम से भी लड़ने में मदद करेंगी। तो चलिए जानते हैं एक एक करके इन्हें बनाने का तरीका। सबसे पहले हम बनाएंगे अदरक और नींबू का ड्रिंक। पहले एक पैन लें और उसमें पानी डालें। फिर उसमें घिसी हुई अदरक डालकर 4 से 5 मिनट तक पकाएं। अदरक गले के लिए बेहतरीन दवा है। इसके एंटीऑक्सीडेंट तत्व गले तथा फेफड़ों को साफ कर कफ को बाहर निकालते हैं। अब नींबू निचोड़ें और 2 मिनट तक और पकाएं। नींबू में विटामिन सी पाया जाता है जो इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है। यह गले की खराश को भी ठीक करता है। अब गैस को बंद कर दें और पानी को ग्लास में छान लें। फिर इसमें 1 टीस्पून शहद मिलाएं और अच्छी तरह से मिक्स करें। लीजिए, आपका पहला ड्रिंक तैयार है। इसे दिन में 2 बार पिएं या फिर जब तक आपका गला पूरी तरह से ठीक ना हो जाए तब तक इसका सेवन करें। अब हम तुलसी और जीरा वाटर बनाएंगे। इसे बनाने के लिए एक पैन में पानी डालें और गैस पर गर्म होने के लिए रख दें। फिर इसमें तुलसी के 5 से 6 पत्ते और 1 छोटा चम्मच जीरा डालें। तुलसी के पत्ते खांसी जुकाम में तुरंत आराम देते हैं, साथ ही ये रोगों से लड़ने की क्षमता भी विकसित करते हैं। वहीं जीरे की बात की जाए तो इसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं जो कफ और कोल्ड से लड़ने में मदद करती हैं। पानी जब अच्छी तरह से उबल जाए तब इसे एक ग्लास में छान लें। ऊपर से शहद डालें और अच्छी तरह से मिक्स करें। इस ड्रिंक को दिन में 2 बार पिएं और फायदा उठाएं। अब हम तीसरा ड्रिंक बनाएंगे जो कि दूध और हल्दी से बना होगा। अब सबसे पहले एक पैन में दूध डालकर उबलने के लिए चढ़ाएं। फिर उसमें हल्दी और कुटी हुई काली मिर्च डालें। हल्दी गले में फंसे हुए बलगम को निकालती है और इन्फेक्शन से लड़ती है। कफ और कोल्ड होने पर हल्दी वाला दूध बेहद कारगर है। काली मिर्च बंद नाक और साइनस से रिलीफ दिलाती है। ये शरीर को बाहरी संक्रमण से बचाकर रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाती है। खांसी के साथ बलगम आने पर इसका सेवन लाभकारी है। इसे 10 मिनट के लिए धीमी आंच पर पकाएं।